बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम सब बहन भाइयों का की हाल चाल है। अल्लाह पाक तुहानू सदा खुश रखे, आबाद रखे, आमीन सुमामीन। अज असी सर्दियों वास्ते बहुत ही ज़बरदस्त एक कावा लैके आए हैं। यह होममेड रैमेडी है, इन तुसी ईजी ते आसानी नाल घर बना सकते जे। सब तो पहले तो चैनल में सबसक्राइब करो तो बैल का बटन जरूर दबाओ ताकि आने वाली तमाम नोटिफिकेशन तुहाडे तक बआसानी पहुँचे। यह देखो जी, यह तेज़पात है, यह हर घर च मौजूद हुंदा है। तुसी कड़ी पत्ता जिहड़ा इनू इस्तेमाल करते जे, इनू तेज़पात कहंदे ने। यह देखो, इनू बिरयानी च भी आम इस्तेमाल किया जाता है। यदा बहुत ज़बरदस्त कहवा बनता है। ये असी अदरक का इस्तेमाल करांगे, लैमन का इस्तेमाल करांगे। तो आओ जी, सब तो पहले किस तरह बनाना है तुहानू दसदे हैं। यह देखो जी, असी पैन लिया है। सब तो पहले तुसी इस तरह दो पत्ते, यह वाले दो पत्ते लैके इनू पैन च डाल देने। उस तो बाद तुसी एक छोटा पीस अदरक का इस तरह दो पीस करके ऐ डालो। असी एक कप की रेसिपी बना रहे हैं। एक कप असी ये शीशे वाला जिहड़ा मग है ऐ डालेंगे, तो अद्धा होर डाल देंगे क्योंकि 1.5 कप असी डालेंगे तो 1 कप रह जाएगा। अद्धा कप जिहड़ा उन्होंने सुका देना है। हुण असी इनू चुल्हे ते रख के ते अच्छी तरह इनू बॉयल करवाने। देखो जी, इस तरह तुसी चुल्हे ते रख के पैन नू ते इहदे उत्ते ढक्कन दे दिंने आ। इनू तकरीबन 3-4 मिनट असी पकावांगे। उन्हें पकाना है ताकि तुहाडा 1.5 कप 1 कप विच रह जाए। यह पकदा है फिर तुहानू दिखाने हैं। यह देखो जी, 2 मिनट तकरीबन होने वाले ने, पक रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है, तुसी ज़रूर बनाओ, बना के खुद पियो, अपनी फैमिली नू पिलाओ। अगर ज़्यादा तबीयत खराब है तो तुसी दिन च 3 या 4 दफ़ा भी यह कावा बना के पी सकते जे। इसका कोई नुकसान नहीं है। यह तेज़ पत्ता जिहड़ा है यह बहुत ही ज़बरदस्त ये कमालात ने। जिसम से बहुत अफादियत देंदा ते अदरक जिहड़ा है तुहाडे जिसम दी 100 बीमारियां नू दूर करदा है। देखो जी, पक रहे हैं। यह पक के हुण तकरीबन थोड़ा जिहा होर पका लैने। उस तो बाद असी इनू कप विच डाल के तो फिर दसदे हैं कि अगे की करना है। देखो जी, यह तकरीबन 1 कप रह गया। इन्हू हुण असी तुहानू अपने कप दे विच डाल के दिखाने। यह देखो जी, ये कावा रेडी है। हुण इहदे विच असी कोई शक्कर, कोई गुड़ वगैरह नहीं डालना। इहदा सब तो बेस्ट तरीका है, असी शहद जिहड़ा ना यह 100 बीमारियां दी दवा है, तो असी इनू शहद नूं इहदे विच डाल के तो इस्तेमाल करांगे। यह देखो जी, माशाअल्लाह बहुत परफेक्ट साडा होममेड कावा तैयार हो गया है। इनू बनाओ, दिन च 3-4 दफ़े इस्तेमाल करो। अगर ज़्यादा बीमारी नहीं है तो तुसी दिन च 1 दफ़ा भी इस्तेमाल कर सकते जे। तो तुसी बनाना अच्छा जिहा कमेंट्स करके दसना तुहानू रेसिपी किस तरह की लगी है। तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द होर रेसिपीज़ लेके आवांगे। अपनी दुआवां च याद रखना। अल्लाह हाफिज़।